देखिए यहाँ पे इतना सारा चिड़िया आ गया आज मकर संक्रांति के दिन। बहुत सारा चिड़िया आ गया इधर, अच्छे से दिख नहीं रहा होगा, बहुत दूर है, जूम करते। हाँ देखो इतना सारा चिड़िया, अभी तो और सारा है। देखिए इतना सारा चिड़िया उड़ रहा है, वहाँ से भी आ रहा है, सब कोई राउंड राउंड घूम रहा है। वहाँ पे एक लेक है, वहाँ पे पूरा सब कोई राउंड राउंड घूम रहा है।